मैं लब लब थक गया मैं क्या तेरी ड्यूटी पूरी हो गई। थैला बना दो ले लेंगे और कहना दादा मुंह हार जबले पाला के कौन काम करता है मेरा आहो होता बनाना तो बंद कर
किस वेले तक हो जाना पास चलो जैसे होगा फिर आपको करना है। लाना चाहिए सही होगा बोल मोल ठंडी ले बाद में आना रोक दे